खांसी की समस्या। खांसी खुश्क है या बलगमी है, खांसी नई है या पुरानी है, खांसी औरत को, मर्द को, बूढ़े को, बच्चे को, जवान को, खांसी किसी को नहीं छोड़ती। और जो फार्मूला मैं आपको बता रहा हूं ये खांसी को नहीं छोड़ता। आपको करना क्या है, अगर सर्दी में आपको खांसी की शिकायत है, आपको लेना है 1 चम्मच नींबू का रस। ठीक है, 1 चम्मच नींबू का रस, आधा चम्मच अदरक का रस और 1 चुटकी काला नमक और 1 चम्मच मधुमक्खी का शहद। इन तीनों चारों सामग्रियों का मिश्रण करने के बाद रात्रि के सोते समय इसको धीरे धीरे करके चाटना शुरू कर दीजिए और रात को सो जाना, पानी मत पीना। यह प्रक्रिया ज्यादा नहीं 15 से 20 दिन कर दीजिए। खांसी नई हो या पुरानी हो आपको छोड़ के हमेशा के लिए चली जाएगी।